नई वीडियो में दोस्तों आपको बता दें, रेलवे ग्रुप डी का जो एडमिट कार्ड है वो आप लोगों का जारी कर दिया गया है। साथ ही जितने भी छात्र छात्राएं ये पूछ रहे थे, कमेंट बॉक्स में बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर एग्जाम का सेंटर लिस्ट कब आएगा। तो आप लोग को बता दें, आप लोग का एग्जाम का सेंटर लिस्ट भी आ चुका है। किस तरीके से डाउनलोड करना है वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। इसलिए आपको इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है। दोस्तों बता दें, आप सभी का एग्जाम का सेंटर लिस्ट जो है वो भी जारी कर दिया गया है। जैसे हम लोग यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए सारा लिंक दे दिया गया है। इस लिंक पर क्लिक करके आप अपना एडमिट कार्ड और साथ ही एग्जाम का सेंटर लिस्ट जारी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। किस तरीके से डाउनलोड करता है और यहाँ कहाँ से किस तरीके से आना है दोस्तों, सबसे पहले चल जाना है गूगल पे हमको। और गूगल पे आने के बाद देखिए सर्च करना है वहाँ पे Q&A मॉल। देखिए सर्च किया गया सबसे पहले Q&A मॉल। सबसे पहले Q&A मॉल सर्च किया, सबसे पहला देखिए ये वेबसाइट आ चुका है Q&A मॉल। अगर इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ से लेफ्ट साइड कॉर्नर पे आपको 3 लाइन का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। 3 लाइन का ऑप्शन पर हम लोग क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे ब्लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ब्लॉक पर लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला जो यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट में आया है, रेलवे ग्रुप डी का एडमिट कार्ड और सेंटर लिस्ट, हॉल टिकट और सेंटर लिस्ट जो आप लोग का जारी कर दिया गया है। सेंटर लिस्ट किस तरीके से देखना है, किस तरीके से डाउनलोड करना है, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आना है और यहाँ देखिए रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड और साथ ही आप किस तरीके से डाउनलोड करना है, लिंक जो है एक्टिवेट हो चुका है। और थोड़ा हम नीचे चलते हैं, देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए सारा कुछ खुल के आ जाएगा इस पर, ठीक है। तो यहाँ पे आ चुका है देखिए रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड और सेंटर लिस्ट, हॉल टिकट डाउनलोड करना है, किस तरीके से डाउनलोड करना है, सारी जानकारी यहाँ प्रोवाइड करवा दिया गया है। रेलवे ग्रुप डी सेंटर लिस्ट कैसे देखें, तो कैसे देखना है वो भी आपको बता दिया गया है। साथ ही यहाँ पे क्लिक हेयर पे क्लिक करके आप अपना जो है सेंटर लिस्ट को डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पे आइएगा, डाउनलोड कीजिएगा सेंटर लिस्ट और बताइएगा आपका सेंटर लिस्ट, जो आपका सेंटर कौन से शहर में, कौन से कहाँ पे आपका एग्जाम सेंटर दिया गया है। साथ ही बता दें आप लोगों का एग्जाम जो 17 अगस्त को होने वाली है। आप लोगों का एग्जाम का मोड अगर बात करें तो एग्जाम की मोड ऑनलाइन रहने वाली है। तो आप सभी अपना तैयारी में लगे रहिए, क्योंकि आप लोगों का एग्जाम जो है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है। क्योंकि आपका इसलिए एग्जाम कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है क्योंकि आप लोगों का जो वैकेंसी, नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो 1 लाख है। और नंबर ऑफ एप्लीकेशन जो पड़ा है वो छात्र छात्रों का 1 करोड़ से प्लस पड़ चुका है। इसलिए आप लोगों का एग्जाम जो है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो चुका है। आप लोग अपना तैयारी में लगे रहिए दोस्तों। यहाँ पे आना और यहाँ पे आने के बाद थोड़ा नीचे चलते हैं हम लोग। देखिए आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है वो बता दिया गया है। साथ ही आपका कितना, कौन से सब्जेक्ट से कितना नंबर का पूछने वाला है वो भी बता दिया गया है। और थोड़ा अगर नीचे चलता है और अगर बात करें तो रेलवे एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको जो है सारा जानकारी दे दिया गया है। यहाँ पे आइए और यहाँ पे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिए। साथ ही अपना सेंटर लिस्ट को जो है यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, सेंटर लिस्ट और यहाँ से एडमिट कार्ड, ठीक है। कोई दिक्कत होता है तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं आपको अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।